गुजशत रात एक वीडियो जो है बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है सोशल मीडिया पर एक ऐसे मुल्क में जहाँ पर एक ग़रीब औरत एक बच्चे को जन्म देती है और इलाज के पैसे ना होने के ऊपर उस बच्चे को बेच देती है एक आदमी इसलिए ख़ुदकुशी कर लेता है कि उसके बच्चों ने ईद के ऊपर नए कपड़े उससे मांगे उस मुल्क में हुक्मरानों को अवाम पर रहम करना चाहिए पाकिस्तान के हालात क्यों सही नहीं हो रहे हैं नवाज शरीफ साहब के साहबजादे और मरीम नवाज़ साहिबा की साहबजादी भी सरकारी दौरे का हिस्सा है और गैर जरूरी लोगों को किसी बैरून मुल्क दौरों पर नहीं लेके जाया जाएगा क्या यह सरकारी दौरे का हिस्सा मैं भी बन सकता हूँ इसका जवाब होगा यकीन नहीं जब कोई सरकारी उहदा नहीं है तो क्यों वो इन सरकारी दौरों का जो है हिस्सा होते हैं सरकारी वफूद का हिस्सा होते हैं तो जब ये आप आम पाकिस्तानी को ये सहूलत नहीं देते हैं तो अपने फैमिली मेम्बर को क्यों देते हैं अगर आपको इतना ज़्यादा शौक़ है उनको अपने सरकारी वफूद के अंदर शामिल करने का तो मशीर बना दे वज़ी अला बना दें कौन आपसे पूछने वाला है मैं ज़्यादा पुरानी बात नहीं कर रहा बीसियों दफ़ा ऐसा हुआ है कि ये सरकारी दौरों के ऊपर अपने फैमिली मैंबरान को लेके जाते हैं सलमान शहबाज़ और हुसैन नवाज़ जो थे वो सऊदी अरब जाने वाले एक सरकारी वफ्त का हिस्सा थे कोई इनके पास सरकारी अहदा नहीं है ये क्यों हिस्सा बने हुए थे उस मीटिंग का सऊदी प्रिंस ना हो गया रज़ाक नाई हो गया जिसका दिल चाहता है उनके पास चला जाता है और जवाबदेही वाली जो पॉलिसीज़ हैं ये इस तरह का कानून बनाकर पाकिस्तानी अवाम के साथ ढूंढा मजाक नहीं करना चाहिए क्योंकि वैसे भी आपको कोई पूछ तो नहीं सकता अल्लाह के सिवा सरकारी दौरों के ऊपर अपनी फैमिलीज़ को ले आते हैं और ऑफिशियल विज़िट्स को जो है वो तफरी विज़िट्स में बदल देते हैं इसी दुआ के साथ कि ये हुक्मरान सुधर जाए बिस्मिल मसल दोस्तों मैंने प्रोग्राम किसी और टॉपिक पे करना था रिसर्च भी कर लिया लेकिन गुजशत रात एक वीडियो जो है बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है सोशल मीडिया पर और उसने मुझे ये सोचने पर मजबूर कर दिया कि पाकिस्तान के हालात क्यों सही नहीं हो रहे हैं सारी रात सोचने के बाद मैं इस नतीजे में पहुँचाऊँ कि पाकिस्तान में दोहरा कानून है अमीर और ताकतवर के लिए एक अलग कानून और ग़रीब और आम पाकिस्तानी के लिए एक अलग कानून आप यकीन सोच रहे होंगे कि मैं क्यों तमीद बांध रहा हूँ उसकी एक वजह है बेलारूस के दौरे पर सबक़ वज़ी अज़म नवाज़ शरीफ साहब वजीर अजम शहबाज शरीफ साहब वज़ी अली पंजाब मरीम नवाज़ साहिबा की एक वीडियो जो है बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है जिसमें नवाज शरीफ साहब के साहबजादे और मरीम नवाज़ साहिबा की साहबजादी भी सरकारी दौरे का हिस्सा है अब मरीम नवाज साहिबा जो हैं वो किस तरह बेलारूस के सदर से उनका इंट्रोडक्शन करवाते हैं वो पहले सुन लेते आपने सुना मरीम नवाज साहिबा ने किस तरह इंट्रोडक्शन कराया ये मेरी साहबजादी है ये मेरी साहबजादी है दो दफा जोर देकर उनकी मुलाकात करवाई मुझे तो ये लग रहा था कि ये सरकारी दौरा नहीं है दो ममालिक के वफूद का दौरा नहीं है ये किसी शादी के फंक्शन का जो है वीडियो है जिसमें दो ख़ानदान जो हैं अपनी इंट्रोडक्शन एक दूसरे से फैमिली की करवा रहे हैं मैं ज़्यादा पुरानी बात नहीं कर रहा पिछले साल मार्च के अंदर एक पॉलिसी का नफाज हुआ उस पॉलिसी के तहत वफाकी काबी डिवीज़न ने वफाकी काबी के फ़ैसलों के मुताबिक वफाकी वज़रा और सरकारी अफसरान के लिए नई गैर मुल्की सफरी पॉलिसी का नफाज का ऐलान किया इस पॉलिसी का मकसद कफायतशारी के इकदाम और जवाबदेही पर जोर देते हुए सरकारी दौरों को मुनज़म करना था अब ये गौर तलब है कि ऐसे तमाम दौरे जिनकी ज़रूरत नहीं होगी उनको वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए किया जाएगा और गैर ज़रूरी लोगों को किसी बैरून मुल्क दौरों पर नहीं लेके जाया जाएगा ये कफ़ायत शहारी जो पॉलिसी का नफाज हुआ था उसके मुताबिक थी लेकिन हमने देखा कि बीसियों दफ़ा ऐसा हुआ है कि ये सरकारी दौरों के ऊपर अपने फैमिली मेबरान को लेके जाते हैं जब इनसे पूछते हैं कि क्यों गए हैं तो इनकी जानब से ये जवाब आता है कि भाई वो तो अपना ख़र्चा ख़ुद उठाते हैं तो आप मुझे एक जवाब दें कि ये सहूलत जो है तमाम पाकिस्तानी मिलशम मुझे और आम पाकिस्तानी के ये हासिल है अगर वज़ी अज़म या वज़ी अल जो हैं वो कई सरकारी दौरे पर जा रही हैं और मैं अपना टिकट जो है बिज़नेस क्लास का लूँ और जहाँ पर वो रिहायश अख्तियार कर रहे हैं मैं वहाँ पर अपने उस होटल में कमरा बुक करवा लूँ तो क्या यह सरकारी दौरे का हिस्सा मैं भी बन सकता हूँ इसका जवाब होगा यकीन नहीं तो जब ये आप आम पाकिस्तानी कोई सहूलत नहीं देते हैं तो अपने फैमिली मेबरान को क्यों देते हैं क्यों उनके पास जब कोई सरकारी अहदा नहीं है तो क्यों वो इन सरकारी दौरों का जो है हिस्सा होते हैं सरकारी वफूद का हिस्सा होते हैं अगर आपको इतना ज़्यादा शौक़ है उनको अपने सरकारी वफूद के अंदर शामिल करने का तो मशीर बना दे वज़ी अल बना दे कौन आपसे पूछने वाला है और नजम ही पहली दफ़ा ऐसा नहीं हुआ तीस अप्रैल दो हज़ार बाईस को भी सलमान शहबाज़ और हुसैन नवाज़ थे वो सऊदी अरब जाने वाले एक सरकारी वफद का हिस्सा थे और एक ऑफिशियल मीटिंग हुई जहाँ पर सऊदी प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान और वज़ी अजम शहबाज शरीफ साहब मौजूद थे और ये दोनों हज़रा भी उस मीटिंग का हिस्सा थे जब वीडियो मंजर आम पर आई तो हमने देखा कि पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर शदीद तनकीद का इन दोनों हजरा को निशाना बनाया गया कि भाई ये कोई इनके पास सरकारी अहदा नहीं है ये क्यों हिस्सा बने हुए थे उस मीटिंग का मुझे तो लगता है कि वो सऊदी प्रिंस ना हो गया रज़ाक ना हो गया जिसका दिल चाहता है उनके पास चला जाता है वैसे ये तमाम सदूर हो गए ये प्रिंस हो गए यकीन सोचते होंगे कि पाकिस्तानी कितने अजीब लोग हैं कि ये सरकारी दौरों के ऊपर अपनी फैमिलीज़ को ले आते हैं और ऑफिशियल विज़िट्स को जो है वो तफरी विज़िट्स में बदल देते हैं मेरे ख़्याल में हुकूमत को ये कफायत शारी वाली और ये जो जवाबदेही वाली जो पॉलिसीज़ हैं ये इस तरह का कानून बनाकर पाकिस्तानी अवाम के साथ ढूँढा मजाक नहीं करना चाहिए क्योंकि वैसे भी आपको कोई पूछ तो नहीं सकता अल्लाह के सिवा लेकिन एक ऐसे मुल्क में जहाँ पर एक गरीब औरत एक बच्चे को जन्म देती है और इलाज के पैसे ना होने के ऊपर उस बच्चे को बेच देती है एक आदमी इसलिए ख़ुदकुशी कर लेता है कि उसके बच्चों ने ईद के ऊपर नए कपड़े उससे मांगे उस मुल्क में हुक्मरानों को अवाम पर रहम करना चाहिए जो कि मुश्किल है इसी दुआ के साथ कि ये हुक्मरान सुधर जाए उम्मीद करते हैं कि आने वाला कल आज से बहुत बेहतर हो अपने मेज़बान राजस् को इजाज़त दीजिए अपना बहुत ख्याल रखेगा अल्लाह हाफिज़